रिलेट करता है। अब के हम बिछड़े तो कभी पहाड़ों में मिलेंगे। अब के हम बिछड़े तो कभी पहाड़ों में मिलेंगे, जिस तरह भटके हुए राही कतारों में मिलेंगे। अब के हम बिछड़े तो कभी पहाड़ों में, बेटा ये तौहीन होती है। अब के हम बिछड़े तो कभी पहाड़ों में मिलेंगे, जिस तरह भटके हुए राही कतारों में मिलेंगे। और अब के मैं ना मिलूँगा तुम्हें वहाँ, और अब के मैं ना मिलूँगा तुम्हें वहाँ, ढूंढोगी मुझे तो नज़दीक ही पाओगी। और अब के मैं ना मिलूँगा तुम्हें वहाँ, ढूंढोगी मुझे तो नज़दीक ही पाओगी। मेरे पद चिन्हों के पीछे चल देना, मेरे पद चिन्हों के पीछे चल देना, वो तुम्हें महफूज जगह छोड़ देंगे, वो तुम्हें महफूज जगह छोड़ देंगे।